प्रेम कविता। मैं तो प्रेम की कविता थी, हमेशा से मैं वही थी और वही होना चाहती थी। प्रेम को बस प्रेम से मैं पाना चाहती थी। फिर अचानक क्या हो गया? मेरे भीतर के प्रेम का सोता ना जाने क्यों सूखने लगा और देखकर दर्द हर आंख का मेरे भीतर भी कुछ दुखने लगा। पराए पीड़ से मैं तड़पने लगी जब देखा मैंने बिलखती नन्ही जान को। चटका कुछ मेरे भीतर ही टूट कर मैं बिखरने लगी। ढाई आखर न जाने क्यों मुझे सालने लगे। प्यार में अब वो बात कहां रही, हम भी मानने लगे। आसान ना था बिन हंसे जी लेना, कोई अभिमान न था। पर हम सब यूं ही अजनबी सा सफर करने लगे। बात बेबात जमीर से अपने हम उतरने लगे। विवशता थी या कोई फिर विवशता थी कोई या फिर कोई शौक था जज्बातों से खेलने का। अजब दौड़ था। कई गिरते रहे, आहें भरते रहे, नजरों का सौदा वो बस करते रहे। हम जैसों का बचा कुछ ना इस बाजार में, सांस लेकर भी पल पल हम मरते रहे। कविता की नहीं ये आपकी हार थी, आपके लिए ही तो बातें सब ये बेकार थीं। मेरे भीतर नहीं कुछ, बस रेत ही रेत है। प्रेम के समंदर में अब क्रांति ही शेष है। प्रेम कविता, और इसको लिखा है कविता पद्मज ने। सफेद चेहरा उनका ये कविता संग्रह मेरे हाथ में है, जिससे मैं कविताएं सुना रहा हूं आपको। तो ये प्रेम कविता थी जो मैंने आपको सुनाई। आप सुनिए कि पता नहीं क्यों पर हमेशा से मुझे ऐसा लगता रहा है कि कुछ चीजें उतनी खूबसूरत तो नहीं होंगी जितनी दिखती हैं दूर से। पता नहीं क्यों पर हमेशा से मुझे ऐसा लगता रहा है कि कुछ चीजें उतनी खूबसूरत तो नहीं होंगी जितनी दिखती हैं दूर से। जैसे चांद, मिट्टी, पत्थर और पहाड़ ही तो है। जैसे समंदर अनंत जलराशि का मझधार ही तो है। सूरज धधकता आग का गोला ही तो है। और वो मीठी नींद का ख्वाब पानी सा बुलबुला ही तो है। सोचती हूं क्या है प्यार तुम्हारा, और तुम भी। कुछ चीजों की कीमत अनमोल है, पर वो जायज दूरी जरूरी है। तुम मेरे लिए मिराज सा खड़े रहना, नजदीक आकर टूट जाए सारा भ्रम। इससे बेहतर है हम सच को भरमाएं, मुझसे दूर ही बने रहना। तुम बस मेरे दिल में ही रहना। कविता पद्मज, सफेद चेहरा, उनका एक कविता संग्रह जिससे मैं आपको सुना रहा हूं। ये संभावना प्रकाशन से आया है और कविताएं हैं, कविता पद्मज की कविताएं। रिश्तों के धागे, एक कविता और सुन लीजिए कि दे ही दी है उम्र इतनी लंबी कि छोटे पड़ जाते हैं रिश्तों के धागे। गहरा कितना भी हो रिश्ता तोड़ देता है दम। उम्र के रहते ही जीवन के तानों बानों में उलझे हम भूल जाते हैं पिछला मोड़ हर अगले मोड़ पर। और इस वन वे जिंदगी में, इस वन वे में सिकड़ी हुई जिंदगी और उसमें ही घिसटते आगे बढ़ने की ख्वाहिश, या शायद बड़ी खुशफहमी में इतनी हड़बड़ी मौत से पहले सब कुछ समेटने की कि हम सब भूल जाते हैं। साजिशन ही सही गढ़ते हैं किस्से अपने गम के, जो शायद मिले भी ना थे। पिछले मोड़ से जानते हुए भी कि अगले मोड़ की भी होनी है यही कहानी। सुख दुख तो हर मोड़ पर है आनी। भागने की जल्दी में हम बढ़ाए जाते हैं कदम, ढकेलते जाते हैं हर पिछला मोड़, भुलाते जाते हैं हर पिछले रिश्ते, उगलते जाते हैं जहर जिंदगी से उतार कर नमक पुराने रिश्तों का, होते जाते हैं अमर मन ही मन। आखिर क्यों दे दी है इतनी लंबी उम्र कि नहीं संभाल पाते हम दो चार रिश्ते भी। एक साथ और किरदार से बन जाते हैं किस्सा गो कहानीकार। अमृत का मुलम्मा, अहंकार का बुलबुला, मृग मरिच का अहम की हमें कैद कर लेता है हम का गुरुत्व। उम्र खत्म होने से पहले, हमारे मरने से पहले मर चुके होते हैं हम। कई बार कई रिश्तों में कौन कहता है आत्मा नहीं मरती। मुझे तो लगता है आत्मा हर गली पर मरती है अपनी मौत। जब भी हम बढ़ जाते हैं ना आगे पुराने रिश्तों को जलाकर, वो जो दिखती है ना आग की लपटें हर मरघट पर, वहां तो बस शरीर जलता है। और वो जो हम सुनते हैं चीखें हर चिता के आसपास, वो बस ढोल है जो पीटते हैं लोग, ताकि उनके शरीर के भीतर मर चुकी आत्मा का किसी को एहसास तक ना हो। आखिर क्यों है इतनी लंबी उम्र, आसपास इतनी मरी आत्माएं।
एक ही शरीर और आत्मा भी एक ही होता, आसपास तो जिंदा होता। जब तक हम जिंदा होते हमारा शरीर जिंदा होता, रिश्ता भी कुछ सच्चा सा ही जीता रहता। कविता पद्मज सफेद चेहरा से मैंने आपको कुछ कविताएं उनकी सुनाई हैं। संभावना प्रकाशन से कविता संग्रह आया है। कविता पद्मज, कमाल की कविताएं लिखी हैं आपने, मुझे बहुत अच्छी लगी। चलिए ना।